Hello friends, myself Shabbir Hussain and myself Sushma Singh and you are watching Physio Talk। आज की वीडियो का टॉपिक है वेंटिलेटर के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे कि वेंटिलेटर क्या होता है, उसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है और वेंटिलेटर के अंदर कौन कौन से मोड्स होते हैं और फिजियोथेरेपी का क्या रोल होता है वेंटिलेटर के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहले हम बात करते हैं कि हमें वेंटिलेटर की ज़रूरत क्यों पड़ती है। कुछ पेशेंट्स को ऐसी बीमारियां होती हैं जिससे वो अपने खुद से ब्रीथ नहीं ले पाते हैं, या तो फिर ब्रीथ लेना मिस कर देते हैं, या तो सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन इनहेल नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे पेशेंट्स को हम वेंटिलेटर का सपोर्ट देते हैं और ऐसे मोस्ट ऑफ केसेस हमें आईसीयू में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं वेंटिलेटर के कंपोनेंट्स के बारे में। वेंटिलेटर के पीछे दो ट्यूबिंग होती है जिसे हॉस्पिटल की सेंट्रल लाइन से कनेक्ट किया जाता है, जिससे मशीन को ऑक्सीजन और फ्रेश एयर मिलती है। और इन दोनों के बीच में होता है एक मिक्सचर जो फ्रेश एयर और ऑक्सीजन को मिक्स करके पेशेंट को डिलीवर करता है। अब हर पेशेंट को 100% ऑक्सीजन की ज़रूरत तो होती नहीं, तो ये मिक्सचर दो चीज़ों को मिक्स करके कंप्रेस करके पेशेंट को डिलीवर करता है। वेंटिलेटर में बहुत सारे मोड्स होते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला मोड होता है कंटिन्यूअस मैंडेटरी वेंटिलेशन। उसमें पेशेंट फुल्ली तरीके से मशीन के सपोर्ट से ब्रीथ करता है। दूसरा मोड होता है असिस्टेड कंट्रोल वेंटिलेशन। इसमें पेशेंट और मशीन दोनों के कोऑर्डिनेशन से पेशेंट ब्रीथ करता है। तीसरा मोड होता है वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन। इसमें एक फिक्स अमाउंट की वॉल्यूम हम पेशेंट को डिलीवर करते हैं और पेशेंट ब्रीथ करता है। चौथा मोड होता है प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन। पांचवा मोड होता है कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। इसमें हम एल्वेलाई और स्मॉल एयरवेज को हाई फ्लो गैस देकर ओपन करते हैं। सिक्स्थ मोड होता है SIMV मोड, जिसका फुल फॉर्म होता है सिंक्रोनाइज्ड इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन। यह मोड बहुत इफेक्टिव और इम्पॉर्टेंट होता है। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें पेशेंट खुद से ब्रीथ ले रहा होता है, तो ऐसे केसेस के अंदर हम SIMV मोड पर पेशेंट को रखना प्रेफर करते हैं। इस मोड के अंदर पेशेंट अगर ब्रीथ ले रहा होता है तो ये मोड उसे इंटरप्ट नहीं करेगा। आइए बात करते हैं फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट की कि वेंटिलेटेड पेशेंट्स के अंदर फिजियोथेरेपी क्यों ज़रूरी होती है। वेंटिलेटेड पेशेंट के लंग सिक्रेशंस को रिमूव करने के लिए, ब्लड सर्कुलेशंस को इम्प्रूव करने के लिए, पेशेंट्स को DVT, बैड सोर्स और कॉन्ट्रैक्चर से प्रिवेंट करने के लिए और पेशेंट की रेंज ऑफ मोशन को मेंटेन करने के लिए हम फिजियोथेरेपी उनको प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो थी वेंटिलेटर के बारे में। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फिजियो टॉक।